तो दोस्तों आप भी चाहते हैं अपने व्हाट्सएप की नोटिफिकेशन या मैसेज में सॉन्ग या रिंगटोन कैसे लगा सकते हैं मनपसंद। दोस्तों आपको क्या करना है, सिंपली इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक वॉच करना है, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से हमको बिल्कुल सिंपल तरीका से स्टेप बाय स्टेप बताएंगे कि कैसे आप अपने व्हाट्सएप के नोटिफिकेशन या मैसेज में सॉन्ग या रिंगटोन मनपसंद लगा सकते हो। दोस्तों इसलिए आपको क्या करना है, सिंपली इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक वॉच करना है। दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले आप लोग से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अभी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबा देंगे। दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और सीखते हो। तो आपको क्या करना है, सिंपली आपके व्हाट्सएप ओपन कर लेना है। व्हाट्सएप ओपन करने के बाद दोस्तों आपको सिंपली यहाँ पर थ्री लाइन पर क्लिक कर देंगे। दोस्तों यहाँ पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको बहुत सारा ऑप्शन दिख जाएगा। दोस्तों आपको यहाँ पर क्या करना है, सिंपली सेटिंग पर क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपका दोस्तों प्रोफाइल आ जाएगा। दोस्तों आपको ये क्या करना है, सिंपली आपको नीचे स्क्रॉल कीजिए। दोस्तों आपको नोटिफिकेशन की टूल दिख रहा होगा, यहाँ पर क्लिक कर देंगे। दोस्तों यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको बहुत सारा यहाँ पर ऑप्शन दिख जाएगा। दोस्तों आपको क्या करना है, सिंपली आपको नोटिफिकेशन टोन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर ये वाला टोन दिख रहा है, सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर क्लासिक थीम्स दिख रहा होगा, एक्वा मॉडिफिक थीम्स दिख रहा होगा ऑन दिस डिवाइस। दोस्तों आपको क्या करना है, क्लासिक थीम्स पर क्लिक कीजिएगा। दोस्तों क्या कीजिएगा, बहुत सारा आपको रिंग टोन यहाँ पर दिख जाएगा। दोस्तों अपना जो फोन में जो रहता है ना रिंग टोन, सिंपली यहाँ से अपना लगा सकते। दोस्तों आपको चाहते हैं कि हमारे नोटिफिकेशन में सॉन्ग बजे, दोस्तों मनपसंद सॉन्ग बजे, दोस्तों आपको क्या करना है, इसके लिए आपको ऑन दिस डिवाइस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक कीजिए। दोस्तों आपको बहुत सारा यहाँ पर सॉन्ग दिख जाएगा, जो अपना लगाना चाहते हैं यहाँ से अपना लगा लीजिएगा। दोस्तों यहाँ पर बजा के नहीं बताएंगे क्योंकि यहाँ पर कॉपीराइट इशू आ जाए। दोस्तों यहाँ से अपना सॉन्ग लगा सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक की जय हिंद जय भारत।